सो हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ मी सौरभ सिंह एंड यू आर वाचिंग किंग एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Realme C3 का जो है स्पीकर टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि इसका स्पीकर टेस्ट जो है स्पीकर जो है इसका कैसा वर्क करता है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आप वीडियोस वगैरह देख सकें सबसे पहले। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि Realme C3 पे और मैंने और भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, जिसे कि आप कार्ड्स और डिस्क्रिप्शन पे जाके उसे चेकआउट कर सकते हो। हालांकि मैंने इसका जो है Realme C3 का जो है Infinix Hot के साथ भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, जैसे कि मैंने इसका जो है बैटरी ड्रेन टेस्ट भी किया है और इसका स्पीड टेस्ट भी किया है Infinix Hot के साथ। तो अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप उसे देख सकते हो। और मैंने इस पे Realme C3 के अपडेट्स पे भी मैंने वीडियो बनाई है, तो आप उसे भी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। एंड हेयर आई विल प्ले NCS साउंड्स और एल्स आई कुड गेट कॉपीराइट क्लेम्स। सो हम यहाँ पे जो है NCS साउंड को ही प्ले करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका जो साउंड क्वालिटी हमें कैसा देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब जो है इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसका जो साउंड है, साउंड तो बहुत ही बेहतर है, साउंड इसका बहुत ही ज़्यादा लाउड है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे कहूँगा कि इसका जो है थोड़ा क्वालिटी के साथ थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पे किया गया है, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत। तो मुझे यहाँ पे लग रहा है कि इसके क्वालिटी में थोड़ा बहुत ही और बेहतर इसको किया जा सकता था। लेकिन हाँ, इसका जो है लाउड है, इसका साउंड जो है बहुत ही लाउड है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में।